प्यारे बच्चों देखो, पार्ले जी बिस्किट। पार्ले जी बिस्किट को हिंदी में पार्ले जी बिस्किट कहते हैं। ये बच्चों का पसंदीदा होता है। ये है पार्ले जी बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, मरी बिस्किट। मरी बिस्किट को हिंदी में मैरी बिस्किट कहते हैं। ये हल्का और कुरकुरा होता है। ये है मैरी बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, गुड डे बिस्किट। गुड डे बिस्किट को हिंदी में गुड डे बिस्किट कहते हैं। ये मीठा और स्वादिष्ट होता है। ये है गुड डे बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, बर्बन बिस्किट। बर्बन बिस्किट को हिंदी में बोरबॉन बिस्किट कहते हैं। ये चॉकलेट क्रीम वाला होता है। ये है बोरबॉन बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, ओरियो बिस्किट। ओरियो बिस्किट को हिंदी में ओरियो बिस्किट कहते हैं। ये क्रीम से भरा होता है। ये है ओरियो बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, टाइगर बिस्किट। टाइगर बिस्किट को हिंदी में टाइगर बिस्किट कहते हैं। ये ऊर्जा देने वाला होता है। ये है टाइगर बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, मिल्क बिकिज बिस्किट। मिल्क बिकिज बिस्किट को हिंदी में मिल्क बिकिज बिस्किट कहते हैं। ये दूध के स्वाद का होता है। बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, हाइड सीक बिस्किट। हाइड सीक बिस्किट को हिंदी में हाइड एंड सीक बिस्किट कहते हैं। ये चॉकलेट चिप वाला होता है। सीक बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, लिटिल हार्ट्स बिस्किट। लिटिल हार्ट्स बिस्किट को हिंदी में लिटिल हार्ट्स बिस्किट कहते हैं। यह दिल के आकार का होता है। हार्ट्स बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, क्रैक जैक बिस्किट। क्रैक जैक बिस्किट को हिंदी में क्रैक जैक बिस्किट कहते हैं। यह मीठा नमकीन होता है। ये है क्रैक जैक बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, मोनाको बिस्किट। मोनाको बिस्किट को हिंदी में मोनाको बिस्किट कहते हैं। ये नमकीन और कुरकुरा होता है। ये है मोनाको बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, जिम जैम बिस्किट। जिम जैम बिस्किट को हिंदी में जिम जैम बिस्किट कहते हैं। ये क्रीम और जैम वाला होता है। ये है जिम जैम बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, डाइजेस्टिव बिस्किट। डाइजेस्टिव बिस्किट को हिंदी में डाइजेस्टिव बिस्किट कहते हैं। ये हेल्दी माना जाता है। ये है डाइजेस्टिव बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, क्रीम बिस्किट। क्रीम बिस्किट को हिंदी में क्रीम बिस्किट कहते हैं। यह बीच में क्रीम से भरा होता है। ये है क्रीम बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, चॉकलेट बिस्किट। चॉकलेट बिस्किट को हिंदी में चॉकलेट बिस्किट कहते हैं। ये चॉकलेट फ्लेवर का होता है। ये है चॉकलेट बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, बटर बिस्किट। बटर बिस्किट को हिंदी में बटर बिस्किट कहते हैं। यह मक्खन के स्वाद का होता है। ये है बटर बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, कोकोनट बिस्किट। कोकोनट बिस्किट को हिंदी में नारियल बिस्किट कहते हैं। यह नारियल के स्वाद का होता है। ये है नारियल बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, ग्लूकोज बिस्किट। ग्लूकोज बिस्किट को हिंदी में ग्लूकोज बिस्किट कहते हैं। यह ऊर्जा देता है। ये है ग्लूकोज बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, सॉल्टेड बिस्किट। सॉल्टेड बिस्किट को हिंदी में नमकीन बिस्किट कहते हैं। यह हल्का और कुरकुरा होता है। ये है नमकीन बिस्किट। प्यारे बच्चों देखो, ओट बिस्किट। ओट बिस्किट को हिंदी में ओट्स बिस्किट कहते हैं। यह सेहत के लिए अच्छा होता है। ये है ओट्स बिस्किट। बच्चों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।